ओके, वेलकम टू जानवर एस्ट्रोलॉजी। और इस वीडियो में हम समझेंगे आज जो कि मेन मतलब आजकल की बिल्कुल नॉर्मल प्रॉब्लम है। ज़रा मतलब थोड़ी सी भी थोड़े थोड़े दिन में जिसको सर्दी खांसी होती है, खांसी बेसिकली खांसी जो होती है, उसका क्या उपाय, आयुर्वेदिक उपाय है और ज्योतिष का उससे क्या उपचार है, हम इस वीडियो में समझेंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आपको भी खांसी की प्रॉब्लम है तो आई एम डैम श्योर कि आपकी खांसी की प्रॉब्लम कुछ टाइम में दूर होने वाली है। देखिए, खांसी में सबसे बढ़िया आप कोई दवाई, कोई इलाज लेने की ज़रूरत नहीं है। केवल अगर खांसी हो तो जो भुट्टा होता है मक्की का, और उसमें दाने निकालने के बाद जो उसका लकड़ी वाला हिस्सा रहता है, मकोला बोलते हैं, इससे ढूंढिया भी बोलते हैं, उसको जला ले और उसकी राख बना ले। राख को कपड़े में अच्छी तरह से छान ले और छान करके उसमें शहद मिला करके जो उसे चाटा जाए तो हिचकी तुरंत जो है वो खांसी तुरंत बंद हो जाएगी। 2-3 बार आप पिएंगे, 2-3 बार लेंगे इसको तो बिल्कुल खांसी ठीक हो जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। खांसी का एक बहुत ही अच्छा बहुत ही एक प्रैक्टिकली पंडित जी ने हमको एक इलाज बताया है। और खांसी बिना, वो भी बिना पैसे का, बिल्कुल सही। इस तरह अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। और खांसी की जो प्रॉब्लम है, अगर हम अपने पत्रिका ज्योतिष के अनुसार देखें तो खांसी की प्रॉब्लम सूर्य और चंद्र की इनबैलेंसिंग से होती है। ठीक है, कफ बनना और ये जो भी प्रॉब्लम होती है, जैसे किसी को खांसी के साथ में सर्दी भी हो जाती है, तो ये प्रॉब्लम चंद्र ग्रह में आती है। तो अगर आपका चंद्र ग्रह नेगेटिव है तो आप ठंडी चीज़ें कम लीजिए, ओके, गर्म चीज़ें लीजिए, सूर्य बढ़ाइए। जिससे जैसे आपका सूर्य बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी खांसी सर्दी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। ठीक है, और आप सूर्य बढ़ाने के लिए धूप ले सकते हैं। ठीक है, गर्म चीज़ें का यूज़ करें, आप सिकाव कर सकते हैं, है ना। और आप ठंडे पानी का कम से कम यूज़ करें, वो चाहे नहाने में हो, पीने में हो, किसी भी तरह से ठंडी चीज़ें का कम यूज़ करें और गर्म चीज़ें का ज़्यादा यूज़ करें। और अगर आपका सूर्य ग्रह नेगेटिव है, ठीक है, आपकी पत्रिका में सूर्य ग्रह नेगेटिव है, तो आपको रेड कलर यूज़ नहीं करना है। ये चंद्र ग्रह नेगेटिव लोगों के लिए, स्पेशली चंद्र ग्रह नेगेटिव लोगों के लिए है। अगर आपका सूर्य ग्रह नेगेटिव है तो जस्ट आपको उसका अपोजिट करना है। अगर आप जानना चाहते हैं कि चंद्र सूर्य आपका कौन सा अपोजिट है तो आप मुझे पत्रिका दिखा सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल बता सकता हूँ कि आपका कौन सा ग्रह पॉजिटिव नेगेटिव है और आपको किस तरह से बैलेंस करना है। और इस तरह से आप आयुर्वेदिक और ज्योतिष के थ्रू अपनी सर्दी खांसी की प्रॉब्लम को जड़ों से मिटा सकते हैं। और आई होप यू लाइक दिस वीडियो। ये पूरी हेल्थ की सीरीज़ इस वीडियो मैंने इस चैनल पे अपलोड की है। तो आपको कोई भी प्रॉब्लम अपनी बॉडी से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, तो उसको आप अपने ज्योतिष और आयुर्वेदिक, ये हम दोनों का हमने मिलन किया है जो आपको और कहीं नहीं मिलेगा। ये माँ गंगा की कृपा है, माँ गंगा की विद्या है ज्योतिष की, और पंडित जी का उपकार है जो उन्होंने इतनी अच्छी इलाज हमको बिल्कुल मुफ्त में, जो बिल्कुल आसानी से हो सकते हैं। इस तरह आप ये चीज़ें अपना के इलाज करके आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। धन्यवाद।